केतेबेले सभ्यता शेष करदेवा धमक देउछंती तो पुणी केतेबेले शासन परिवर्तन करदेवा चेतावनी देउछंती। आउ केबे युद्ध जितिलु बोली कहउछंती, पुणी केबे ईरान पसी सबु ध्वंस करदेवा कथा कहउछंती। अमेरिका राष्ट्रपति केतेबेले कोन मंतव्य देउछंती ताहा भी आपनक कल्पना बाहर। निज बयान को ही 24 घंटा भितरे बदलाई देउछंती। ट्रम्प को कथा एवं काम रे किछि तालमेल रहुनी। आउ तांको विश्वास करबा मुश्किल हो गलानी। सेहितिपाई तो विश्वर सबुठारु अनप्रेडिक्टेबल लीडर बोली तांको कहा जाउछि। जो भली भाव से बयानबाजी करुछंती ताकू देखि सारा विश्वर छाती रे छनका पशि आउछि। बयान देउछंती जो भली निष्पत्ति लेउछंती सेतरे सारा विश्व एक प्रकार अणनिश्वासी हो गलानी। नमस्कार, मु भवानी आ आपण देखिबा आरंभ करि सारिछंती कनक न्यूज रो डिजिटल। अमेरिका राष्ट्रपति एभली आभिमुख्य पूर्व केबे ही देखा जाउ नथला। ए धमक केवल ईरान पाई ना यह एक बड़ धरणर विश्वयुद्धर पूर्व संकेत। सही डर रे एबे सारा विश्व रही। जदि अमेरिका निजर घातक रूप को कार्यकारी करे तेबे केवल मध्यप्राच्य नुहे बरं समग्र मानव सभ्यता यार परिणाम भोगिबाकू पड़ी पारे बोली आशंका भी करागलानी। ट्रम्प विवादीय मंतव्य पर अंतर्जातीय स्तर में तीव्र प्रतिक्रिया प्रकाश पाउछि। विभिन्न देश और अंतर्जातीय संगठन यहाकू निंदा करिसेंति। मिलित जातिसंघर महासचिव आंटोनियो गुटेरेस यहाकू नहीं गभीर चिंता प्रकट करने सहित स्पष्ट कर दैछंती जे कौनसी भी सामरिक उद्देश्य एते बड़ होई न पारे जहां गोटे समाज संपूर्ण नागरिक भित्तिभूमि को नष्ट करने को उचित बोली दर्शाइब। साधारण नागरिक मान को टार्गेट करने बा सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर बा साधारण संपत्ति को ध्वंस करने अंतर्जातीय आईन उल्लंघन बोली से चेतावनी दैछंती। मध्यप्राच्य युद्धर निआं कोहुलुवा बेले अमेरिका राष्ट्रपति गोटे पर गोटे विस्फोरक बयान एवं सारा विश्व को स्तब्ध करदेलानी। सभ्यता को ध्वंस कर बयान को 24 घंटा न पूर्ण एवं 2 सप्ताह पर ईरान उपरे कौन से आक्रमण करेनि बोली ट्रम्प कहले। या पूर्व दुई थर युद्ध बंद करने पर पुणी विस्फोरक बयान दे सारी। सेपटे हरमुज को ढाल कर ट्रम्प कौन धमक को खातिर भी आउनी ईरान। हेले मध्यप्राच्यर यह युद्ध प्रगतिशील राष्ट्रगुड़िकर अर्थनीति को एकदम दोहराई देलानी। जो समय आलोचना माध्यम सबु समस्यार समाधान होगा कथा से समय विश्वर सबुठारु शक्तिशाली देशर मुख्यंकर एभली अनिश्चित मंतव्य निआरे घिओ ढालिबा सदृश होइछि। एबे प्रश्न उठुछि, यह कौन केवल एक मानसिक युद्ध ना प्रकृत में विश्व एक महाविनाश को गति करुछि? आगामी किछि दिन मध्यप्राच्य इतिहासर सबुठारु गुरुत्वपूर्ण समय होबाकु जाउछि कि? आपणक मतामत हमको कमेंट बॉक्स रे निश्चय जणाइबे। देश दुनियार बाकी खबर पाई देखुतांतु कनक डिजिटल। नमस्कार।